हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है टेक्निकल जेके ज्ञान। दोस्तों, आज हम आपको ये बताएंगे कि कॉमेडी मूवी बनाने के लिए उसमें बहुत सारे बैकग्राउंड जो म्यूजिक होते हैं, बैकग्राउंड साउंड जो होते हैं, साउंड इफ़ेक्ट होते हैं जो वो दोस्तों कैसे लगाया जाता है और वो कैसे बनाया जाता है, कहाँ से डाउनलोड किया जाता है, ये सब की जानकारी मैं आपको आज दूँगा कि कैसे किया जाता है दोस्तों। तो दोस्तों, अगर हमारे चैनल पर आप पहली बार आए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं इस तरह का वीडियो लाता रहता हूं। दोस्तों, मैं सबसे पहले आपको ये बता दूं कि हमारा हम दो इंसान थे, मतलब पार्टनर में एक चैनल था मेरा। वो मतलब आज उस पर सब्सक्राइबर 2 मिलियन सब्सक्राइबर हैं उस पर। आज मैं नाम तो नहीं ले सकता हूँ, मेरा दोस्त था, मतलब कुछ ऐसे दोस्ती में था, तो मतलब कुछ ऐसे लफड़े हो गए, मतलब तो मैंने वो सब छोड़ छाड़ दिया उनका, मतलब वो अपने खुद ही करने लगे, मतलब मैंने छोड़ दिया। तो मेरा काम ही था उसके अंदर एडिटिंग करना, ये सब करना। मैं पूरा एडिटिंग में काम मैं ही करता था उसके अंदर। बहुत मतलब चैनल ग्रो है, वो बहुत चलता है, वो उसमें कॉमेडी भी आती है, कैसी भी बहुत सारी ऐसी कॉमेडी आती है, मगर नाम मैं नहीं ले सकता हूँ क्योंकि दोस्ती थी, तो उनका नाम मैं नहीं ले सकता हूँ। मैं आपको ये बताऊँगा, उसमें जो साउंड इफ़ेक्ट होता है, जो तमाचे का होता है, वो सब साउंड मैं अपने हाथों से क्रिएट करता था दोस्तों। वो सब अपने हाथों से मैं क्रिएट करता था। कैसे होता था, गाड़ी लड़ती थी उसका इफ़ेक्ट, बारिश होती थी उसका साउंड, मतलब हर चीज़ का साउंड जो मैं अपने हाथों से क्रिएट करता था। मैं कहीं से उसको डाउनलोड नहीं करता था, कहीं से नहीं कॉपी करता था, क्योंकि दोस्तों उसमें क्या होता है, बहुत सारा वो डर बना रहता है हमेशा के लिए, मतलब यार अगर किसी का साउंड हम अपने वीडियो में, कॉमेडी वीडियो में यूज़ कर लेंगे तो कॉपीराइट आ जाएगा। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूँ, ये जो साउंड होता, खाली म्यूजिक में लेता था 10-30 सेकंड का, 40 सेकंड का, ऐसे ही मतलब 30 सेकंड के अंदर ही लेता था, क्योंकि उससे ज़्यादा अगर लोगों तो उसमें कॉपीराइट आता है, उतना छूट रहता है 30 सेकंड का, तो उतना ही मैं बैकग्राउंड म्यूजिक लेता था। और ये साउंड इफेक्ट जो लेता था मैंने तमाचे वाचे का, ये मैं खुद क्रिएट करता था। और कैसे मैं क्रिएट करता था दोस्तों, मैं आप सबको ये बताऊँगा कि कैसे क्रिएट किया जाता है। मतलब कोई भी आवाज़ अगर आपको बनाना है तो आप घर के ऐसे बहुत सारे पुराने सामान होते हैं, उससे वो आवाज़ आप निकाल सकते हो एकदम बाखूबी, सेम टू सेम दोस्तों। तो बहुत जल्द मैं दोस्तों एक कॉमेडी वीडियो कैसे बनाया जाता है, कैसे क्रिएट किया जाता है, ये पूरी जानकारी मैं आपको दूंगा दोस्तों। बस ये छोटी जानकारी थी, मैं आपको बताने के लिए कर रहा था कि मतलब ये देखिए कि मैं बहुत जल्द इस पर एक वीडियो लेके आ रहा हूँ। ये बहुत मतलब ऐसा वीडियो होगा दोस्तों कि इसमें सारी जानकारी दी जाएगी, मतलब कि कॉमेडी वीडियो कैसे बनाया जाता है, कैसे एडिटिंग होती है, उसमें साउंड इफेक्ट कैसे डाला जाता है, साउंड इफेक्ट, बैकग्राउंड म्यूजिक, ये सब कैसे मतलब ऐड किया जाता है, कुछ अपने हाथों से बनाया जाता है, कैसे बनाया जाता है दोस्तों। ये हर चीज़ की जानकारी मैं दूंगा दोस्तों पिछले वीडियो में। बस दोस्तों, चलते हैं, फिर अगले वीडियो मिलते हैं, आपको बताते हैं उसमें कि और क्या क्या मतलब हो सकता है दोस्तों। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आई दोस्तों लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, क्योंकि बहुत जल्द मैं आप लोगों का इसमें पूरी वीडियो लेके आऊँगा आप लोगों के सामने। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।